बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हिना और आप देख रहे हैं माहम्स किचन यूट्यूब चैनल। आज हमारे किचन में बनने जा रही है कैपुचिनो कॉफ़ी विदाउट एनी मशीन। चलें हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए इंस्टेंट कॉफ़ी। मैंने यहाँ नेस्कैफ़े इंस्टेंट कॉफ़ी यूज़ की है। 1 टेबलस्पून, इसी के मुताबिक मैं लूँगी 1 टेबलस्पून चीनी और 1 टेबलस्पून नीम गर्म पानी। इसके अलावा हमें चाहिए फुल क्रीम मिल्क। मैंने यहाँ एक बड़ा मग फुल क्रीम मिल्क का लिया है। सबसे पहले दूध को लो हीट पर गर्म होने के लिए रख दें। एक बाउल में कॉफ़ी, चीनी और नीम गर्म पानी डाल दें। अगर आप कॉफ़ी ज़्यादा बनाना चाह रहे हैं या कॉफ़ी कम बनाना चाह रहे हैं तो जिस भी स्पून या कप के साथ आप कॉफ़ी मेजर करेंगे उसी के मुताबिक आप चीनी मेजर करेंगे और उसी के मुताबिक आप नीम गर्म पानी यूज़ करेंगे। हैंड विस्क से इसको बीट करते जाएंगे। देखें ये थोड़ी थोड़ी फ्लफ़ी हो गई और इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है। कलर चेंज होने के साथ साथ ये थिक भी होना शुरू हो गई है। हमने इसको तब तक बीट करना है कि ये बिल्कुल थिक हो जाए और इसकी सॉफ्ट पीक्स बनना शुरू हो जाए। अभी थोड़ा और बीट करेंगे क्योंकि इसकी पीक्स नहीं बन रही। देखिए इसकी थोड़ी थोड़ी पीक्स बनना शुरू हो गई हैं, लेकिन थिकनेस कम है। थोड़ा और बीट करेंगे। पीक्स बनना शुरू हो गई। कॉफ़ी हमारी बड़ी ज़बरदस्ती रेडी हो गई है। दो चम्मच भर भर के कप में डालें। बाकी की कॉफ़ी को आप किसी एयर कंटेनर जार में डाल के फ्रिज में रख लें। ये 1 हफ्ते तक आप यूज़ कर सकते हैं। गर्म दूध शामिल करेंगे। देखिए ये कितनी थिक और फ्लफ़ी है। कैपुचिनो कॉफ़ी रेडी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।